रात सुनसान थी, बोझल थी फजा की सांसें, रूह पे छाए थे बेनाम गमों के साए। दिल को ये जिद थी कि तू आए तसल्ली देने, मेरी कोशिश थी कि कमबख्त को नींद आ जाए। देर तक आंखों में चुभती रही तारों की चमक, देर तक जहन सुलगता रहा तन्हाई में, अपने ठुकराए हुए दोस्त की पुरसिश के लिए तू ना आई मगर उस रात की पहनाई में। यूं अचानक तेरी आवाज कहीं से आई, जैसे पर्वत का जिगर चीर के झरना फूटे, या जमीनों की मोहब्बत में तड़प कर नागाह आसमानों से कोई शोक सितारा टूटे। शहद सा घुल गया तलखाबए तन्हाई में, रंग सा फैल गया दिल के स्याह खाने में, देर तक यूं तेरी मस्ताना सदाएं गूंजी, जिस तरह फूल चटकने लगे वीराने में। तू बहुत दूर किसी अंजुमने नाज में थी, फिर भी महसूस किया मैंने कि तू आई है, और नगमों में छुपाकर मेरे खोए हुए ख्वाब मेरी रूठी हुई नींदों को मना लाई है। रात की सतह पर उभरे तेरे चेहरे के नकूश, वही चुपचाप सी आंखें, वही सादा सी नजर, वही ढलका हुआ आंचल, वही रफ्तार का खम, वही रह रह के लचकता हुआ नाजुक पैकर। तू मेरे पास न थी, फिर भी सहर होने तक तेरा हर सांस मेरे जिस्म को छूकर गुजरा, कतरा कतरा तेरे दीदार की शबनम टपकी, लम्हा लम्हा तेरी खुशबू से मुअत्तर गुजरा। अब यही है तुझे मंजूर तो ऐ जाने करार, मैं तेरी राह न देखूंगा सियाह रातों में, ढूंढ लेंगी मेरी तरसी हुई नजरें तुझको नगमा ओ शेर की उमड़ी हुई बरसातों में। अब तेरा प्यार सताएगा तो मेरी हस्ती तेरी मस्ती भरी आवाज में ढल जाएगी, और ये रूह जो तेरे लिए बेचैन सी है गीत बनकर तेरे होठों पे मचल जाएगी। तेरे नगमात तेरे हुस्न की ठंडक लेकर मेरे तपते हुए माहौल में आ जाएंगे, चंद घड़ियों के लिए होके हमेशा के लिए मेरी जागी हुई रातों को सुला जाएंगे। मेरे ख्वाबों के झरोकों को सजाने वाली, तेरे ख्वाबों में कहीं मेरा गुजर है कि नहीं, पूछकर अपनी निगाहों से बता दे मुझको मेरी रातों के मुकद्दर में सहर है कि नहीं। चार दिन की ये रफाकत जो रफाकत भी नहीं, उम्र भर के लिए आजार हुई जाती है। जिंदगी यूं तो हमेशा से परेशान सी थी, अब तो हर सांस गिराबार हुई जाती है। मेरी उजड़ी हुई नींदों के शबिस्तानों में तू किसी ख्वाब के पैकर की तरह आई है, कभी अपनी सी कभी गैर नजर आती है, कभी इखलास की मूरत कभी हर जाई है। प्यार पर बस तो नहीं है मेरा, लेकिन फिर भी तू बता दे मैं तुझे प्यार करूं या ना करूं, तूने खुद अपने तबस्सुम से जगाया है जिन्हें, उन तमन्नाओं का इजहार करूं या ना करूं। तू किसी और के दामन की कली है, लेकिन मेरी रातें तेरी खुशबू से बसी रहती हैं। तू कहीं भी हो तेरे फूल से आरिज की कसम, तेरी पलकें मेरी आंखों पे झुकी रहती हैं। तेरे हाथों की हरारत तेरी सांसों की महक, तैरती रहती है एहसास की पहनाई में, ढूंढती रहती हैं तखैल की बाहें तुझको सर्द रातों की सुलगती हुई तन्हाई में। तेरा अल्ताफ़ो करम एक हकीकत है, मगर ये हकीकत भी हकीकत में फसाना ही ना हो, तेरी मानूस निगाहों का ये मोहतात पयाम दिल के खून करने का एक और बहाना ही ना हो। कौन जाने मेरे इमरोज का फर्दा क्या है, कुर्बतें बढ़ के पशेमान भी हो जाती हैं, दिल के दामन से लिपटती हुई रंगी नजरें देखते देखते अनजान भी हो जाती हैं। मेरी दरमादा जवानी की तमन्नाओं के मुजमहिल ख्वाब की ताबीर बता दे मुझको, मेरा हासिल मेरी तकदीर बता दे मुझको। मेरे ख्वाबों के झरोकों को सजाने वाली, तेरे ख्वाबों में कहीं मेरा गुजर है कि नहीं, पूछ कर अपनी निगाहों से बता दे मुझको मेरी रातों के मुकद्दर में सहर है कि नहीं। भले कच्ची उम्र में जिंदगी की शाम आ जाए, ये मुमकिन ही नहीं कि खून पे इल्जाम आ जाए। हमारे गांव में बहनें उसे राखी न बांधेंगी,
पलट के जंग से भाई अगर नाकाम आ जाए। सावन की झड़ी जब लगती है बूंदों में तू ही बरसता है, तू ही तो है जो झरनों के पानी में छुप के हंसता है। प्यार किए बिना कोई संपूर्ण कैसे हो सकता है? योद्धा वही है जो हजारों को मार गिराए लेकिन नैनों का एक तीर न सह पाए। योद्धा वही है जिसके आगे ब्रह्मांड घुटने टेक दे लेकिन वो स्वयं प्रेम के आगे हथियार फेंक दे। सुलोचना शेषनाग की पुत्री थी और मेघनाथ से उसका विवाह खुद भगवान विष्णु ने करवाया था। मेघनाथ लंकापति रावण का पुत्र था, पूरी सृष्टि का सौंदर्य उसके कदमों में बिछा हुआ था, लेकिन वो जब तक जिया सुलोचना के सिवा उसने किसी को आंख उठाकर भी नहीं देखा। राक्षस कुल में होते हुए भी उसने देवताओं जैसी प्रतिबद्धता और वफादारी का सबूत दिया। इश्क के भंवर में अपनी कश्ती फेंकने से पहले उसने अपने दिल का डर सलीम पर जाहिर किया था। कहां सलीम का रुतबा, कहां अनारकली, ये ऐसी शाखे तमन्ना है जो कभी ना फली। हुजूर एक ना एक दिन ये बात आएगी कि तख्तो ताश भले हैं कि एक कनीज भली। और सलीम ने अनारकली की आंखों में झांक कर उससे वादा किया था, न बुझ सकेगी बुझाने से अहले दुनिया के वो शम्मा जो तेरी आंखों में मेरे दिल में जली। मैं तख्तो ताश को ठुकरा के तुझको पालूंगा कि तख्तो ताज से तेरी गली की खाक भली। दोस्तों, गुलजार साहब को आप सब एक बहुत बड़े शायर और गीतकार के तौर पर जानते हैं, लेकिन आज मैं एक ऐसे गुलजार से आपको मुखातिब करूंगा जिसे आप या तो बिल्कुल नहीं जानते या बहुत कम जानते हैं। गुलजार द स्टोरी टेलर। उनकी लिखी हुई कई कहानियों में से मेरे दिल के बहुत करीब है एक कहानी जिसका नाम है सनसेट बुलेवार्ड। आज मैं यही कहानी आपको सुनाऊंगा। गुलजार साहब की कहानी में आने से पहले सनसेट बुलेवार्ड की क्या अहमियत है और क्या वजूद है ये भी जान लीजिए। बुलेवार्ड का लिटरल मतलब होता है रास्ता। सनसेट बुलेवार्ड यानी वो रास्ता जहां से सनसेट दिखाई देता है।